यह बंदर आम के पेड़ पर रहता था और मजे से आम खाता था। एक कछुआ उसका दोस्त बन जाता है। बंदर कछुए को रसीले आम खिलाता था। एक दिन कछुआ की पत्नी कछुआ का कलेजा खाने की जिद करने लगती है। मजबूरी बस कछुआ बंदर के पास आता है और दावत देने के बहाने अपने घर ले जाता है। रास्ते में कछुआ बताता है कि उसकी पत्नी तुम्हारा कलेजा खाना चाहती है। बंदर घबरा जाता है और चालाक बंदर कहता है कि मैं अपना कलेजा तो आम के पेड़ पर ही छोड़ आया, चलो वापस चलते हैं। कछुआ बंदर को वापस ले आता है। बंदर तुरंत आम के पेड़ पर चढ़ जाता है और रोने लगता है क्योंकि लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।